जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है सुफियान और आप देख रहे हैं सुफियान टेक्नोलॉजी। तो दोस्तों Realme फाइनली अपने Realme Q3s 5G को लॉन्च कर चुका है। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको इस स्मार्टफोन के बारे में सब कुछ बताऊंगा। इस स्मार्टफोन के क्या क्या ऑफिशियल स्पेसिफिकेशंस हैं, इस स्मार्टफोन का ऑफिशियल प्राइस क्या है, ये इंडिया में लॉन्च होगा कि नहीं होगा, हम लोगों को वेट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, कौन कौन से अच्छे ऑल्टरनेटिव देखने को मिल जाते हैं, ये भी बताऊंगा मैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जल्दी से हम लोग इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिमाइंडर, अगर आप दोस्तों Oppo K9s 5G, Vivo Y71T 5G, Vivo T1 5G, Vivo T1X 5G, इन सारे स्मार्टफोन्स के बारे में खुद भी जानना चाहते हो तो ये सारे स्मार्टफोन्स दोस्तों कल परसों में ही लॉन्च हुए हैं। वीडियोस क्रिएट कर दिया हूं मैं, आई बटन पे दे रहा हूं, जाके क्लिक करके देखो, आपको सारे स्मार्टफोन्स के बारे में सब कुछ अच्छे से पता चल जाएगा। और आई बटन के सारी वीडियोस को चेकआउट करिए, बहुत अच्छे वीडियोस बनाता हूँ, आपको जरूर से पसंद आएंगे। चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम लोग शुरुआत करते हैं डिस्प्ले से। देखो यार, डिस्प्ले वाइज ये स्मार्टफोन बहुत ही अच्छा है, काफी इंटरेस्टिंग स्पेसिफिकेशंस के साथ आता है। ये दोस्तों पहली बात तो बजट कैटेगरी में पहला स्मार्टफोन बन जाता है जहां पर आपको 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है। पूरी बात बताता हूं, यहाँ पर आपको 6.6 इंच का फुल एचडी प्लस IPS LCD पैनल मिल जाता है, 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है। हालांकि यहाँ पर आपको कोई भी TSR देखने को नहीं मिलता है। देखो यार, यहाँ पर बहुत सारी चीज़ों को कम करके 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है। पहली बात तो एमोलेड पैनल नहीं दिया गया है, दूसरी बात कोई TSR नहीं दिया गया है, तीसरी बात दोस्तों यहाँ पर आपको कोई भी HDR10 या फिर HDR10 प्लस नहीं मिलता है, DCI-P3 कलर गैमेट नहीं मिलता है। इन सब चीज़ों को कम करके दोस्तों तब आपको 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट इस प्राइस रेंज में 20,000 रुपए के अंदर में प्रोवाइड किया गया, जो दोस्तों अच्छी बात है। कुछ नए नए एक्सपेरिमेंट्स करते रहने चाहिए, इसी वजह से दोस्तों ये स्मार्टफोन काफी इंटरेस्टिंग बन जाता है क्योंकि 144 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट है। और अगर दोस्तों डिस्प्ले स्पेक्स की बात कर ले तो यहाँ पर आपको 600 नीट्स का पीक ब्राइटनेस मिल जाता है, 401 के PPI के साथ आता है, कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 का स्क्रीन प्रोटेक्शन भी मिल जाता है, NTSC व्हाइट कलर गैमेट भी मिलता है, पंच होल डिस्प्ले के साथ आता है, नीचे थोड़ा सा चीन होगा, फ्लैट डिस्प्ले है, बेजललेस एक्सपीरियंस आपको दे देगा। देखो यार, पहली बात तो 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, तो आप दोस्तों डे टू डे लाइफ में स्मार्टफोन को यूज करो, चाहे गेमिंग करते वक्त करो, आपका एक्सपीरियंस बहुत ही स्मूथ होगा, एकदम बटर की तरह स्मूथ होगा। काफी आपको दोस्तों यहाँ पर अच्छा रिस्पॉन्स महसूस होगा एंड वाकई में आप फील कर पाओगे कि हाँ भाई, स्मार्टफोन काफी स्मूथली वर्क कर रहा है। लेकिन एक बात को ध्यान में रखना, 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट यूज करोगे तो बैटरी भी बहुत तेजी से नीचे जाएगा, इस बात को आप ध्यान में रखिएगा। 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट में चला जाता है तो यार आप तो 144 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट को यूज करोगे। इसी वजह से दोस्तों 144 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट जो होता है ना, जिस स्मार्टफोन में होता है, जो गेमिंग स्मार्टफोन होते हैं, गेमर्स जो होते हैं जब गेम खेलना चालू करेंगे तब उसको उस मोड पे रखते हैं, अदरवाइज उसको कम कर देते हैं, 90 हर्ट्ज या 120 हर्ट्ज पे सिलेक्ट करके रखते हैं, क्योंकि डे टू डे लाइफ में यार बहुत ज्यादा बैटरी कंज्यूम होगा और आपका स्मार्टफोन का जो लाइफ है वो दोस्तों आपको कम महसूस होगा, यार बहुत जल्दी बैटरी लो हो जाता है। तो इस बात को आप ध्यान में रखिएगा। और आपको 600 नीट्स का पीक ब्राइटनेस मिल जाता है, तो डे टू डे लाइफ में स्मार्टफोन को आउटडोर लेके जाओगे तो सब कुछ अच्छे से दिखाई देगा। और NTSC कलर गैमेट है तो कलर्स भी आपको काफी पंची देखने को मिलेंगे, मूवीज देखते वक्त भी काफी अच्छा लगेगा। बस यार यही है डिस्प्ले वाइज, और क्या। अब चलिए दोस्तों बात करते हैं कैमरास के बारे में। तो कैमरास आपको बिल्कुल भी अच्छे देखने को नहीं मिलते हैं। देखो यार, मैं आपको डिस्प्ले वाले सेक्शन में ही कहा था 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट तो दे रहे हैं, लेकिन स्मार्टफोन की बाकी सारी चीजों को कम कर दे रहे हैं। कैमरास में भी इसका असर दिखाई दिया है, ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, 48 मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसिंग। ये जो 2 मेगापिक्सल के कैमरा चेपते हो उसके जगह पे एक 5 या 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड ही दे देते हैं यार, वो रियल लाइफ में काम आ जाता, उतने से हम लोगों का संतुष्टि हो जाता। ठीक है, दोनों 2 मेगापिक्सल भाई चेप देते हो, अच्छा एकदम नहीं लगता है। बंदे को एकदम कैमरा अच्छे मिले ही ना, बस खाली नाम का ट्रिपल कैमरा होना चाहिए तो होना चाहिए। 16 मेगापिक्सल का सेल्फी मिल जाता है पंच होल के साथ, कैमरास बिल्कुल भी अच्छे नहीं है। अब चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं मेन स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो यहाँ पर आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाता है, UFS 2.2 का शो सपोर्ट मिलता है, LPDDR4X रैम टाइप मिल जाता है, 5000 mAh का बैटरी मिलता है, 30 वॉट के फास्ट चार्जर को सपोर्ट करता है, Android 11 के साथ आता है, Realme UI 2.0 के साथ रन करेगा, Wi-Fi 6 भी मिल जाता है और यहाँ पर आपको 5 GB यानी कि 5 GB वर्चुअल रैम भी मिलता है। तो मेन स्पेसिफिकेशंस अच्छे हैं। अब चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं परफॉर्मेंस के बारे में। तो यहाँ पर आपको Qualcomm का लेटेस्ट और ट्रेंडिंग प्रोसेसर मिल जाता है, Qualcomm Snapdragon 778G, जो दोस्तों 6 नैनोमीटर के टेक्नोलॉजी पे बेस्ड एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है, Adreno 642L का GPU मिल जाता है। देखो यार, परफॉर्मेंस वाइज कोई दिक्कत नहीं होगा, हाई ग्राफिक्स पे आराम से गेमिंग कर लोगे और गेमिंग करते वक्त आपका एक्सपीरियंस काफी स्मूथ भी होगा क्योंकि 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है और डे टू डे लाइफ में स्मार्टफोन काफी फास्ट वर्क करेगा, बहुत ही पावरफुल प्रोसेसर है, परफॉर्मेंस वाइज कोई दिक्कत नहीं होगा।
अब चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी के बारे में। तो डिजाइन वाइज ये स्मार्टफोन देखने में बहुत अच्छा लगता है, Realme के टिपिकल स्मार्टफोन के डिजाइन से बिल्कुल अलग आता है। और दोस्तों ये जो कैमरा हाउसिंग है ना, ये जो पीछे का डिजाइन है, Oppo भी अपने Oppo K9s में बिल्कुल ऐसे डिजाइन को यूज किया है, जिसके ऊपर मैं कल वीडियो बनाया था रात को, आई बटन पे दे दूंगा, जाके क्लिक करके देखो, आपको सब कुछ पता चल जाएगा। वो भी बहुत अच्छे स्पेसिफिकेशंस आपको प्रोवाइड करता है। तो कैमरा हाउसिंग दिखने में अच्छा लगता है, काफी आपको चमकदार कलर्स देखने को मिलेंगे विथ डार्क टोन के साथ, मतलब कि डार्क भी है, थोड़ा सा चमक भी रहे हैं, तो देखने में अच्छे लगते हैं। और अगर आप दोस्तों आगे से देखोगे तो पंच होल है, नीचे थोड़ा सा चिन्ह है, बेजलेस डिस्प्ले जो Realme के स्मार्टफोन्स टिपिकली आगे से दिखाई देते हैं वैसे ही दिखाई देगा। अगर बिल्ड वाइज देखोगे तो प्लास्टिक बैक के साथ आता है, प्लास्टिक फ्रेम मिल जाता है, कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 का स्क्रीन प्रोटेक्शन मिलता है। बिल्ड वाइज इतना कुछ खास नहीं है, लेकिन दोस्तों डिजाइन वाइज देखने में अच्छा लगता है। अब चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं प्राइस और अवेलेबिलिटी के बारे में। तो ये स्मार्टफोन चाइना में लॉन्च हो चुका है। प्राइसिंग की बात कर लें तो 6 + 128 GB आपको 18,200 रुपए का देखने को मिलेगा, 18,200 रुपीज। और 8/128 आपको 20,500 रुपए का देखने को मिलेगा, 20,500 रुपीज। और 8/256 आपको 22,800 रुपए का देखने को मिलेगा, 22,800 रुपीज। और आपको 5 GB वर्चुअल रैम भी देखने को मिलेगा, 5 GB 5 GB। तो आपको प्राइसिंग कैसा लग रहा है, अपने ओपिनियंस कमेंट करके जल्दी से बताओ। अब चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं इंडियन अवेलेबिलिटी के बारे में। क्या ये स्मार्टफोन इंडिया में लॉन्च होगा, हम लोगों को वेट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? देखो यार, पहली बात, ये स्मार्टफोन इंडिया में लॉन्च हो सकता है। Realme 9 सीरीज का कोई भी ये स्मार्टफोन बन के लॉन्च हो जाएगा, जिसको लॉन्च होने में टाइम लगेगा, अभी कम से कम 3-4 महीने तो लग ही जाएंगे। देखो यार, ऐसे ऐसे रूमर्स है जो कहते हैं कि यही Realme 9 बन के आ जाएगा, लेकिन मेरे को नहीं लगता कि ये Realme 9 बन के आ सकता है, ठीक है ना। तो इसको कुछ और नाम से Realme लॉन्च कर सकता है। फिलहाल अभी इंडियन अवेलेबिलिटी को लेकर कोई भी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है। जैसे ही मुझे कुछ भी इन्फॉर्मेशन पता चलेंगे, मैं आपको टेक न्यूज में अपडेट करता रहता हूँ यार। टेक न्यूज को फॉलो करते रहना, आपको सब कुछ पता चलता रहेगा। अब रहा सवाल दोस्तों वेट करे कि नहीं करे, देखो यार, कोई भी अभी क्लैरिटी नहीं है कि ये स्मार्टफोन लॉन्च होगा कि नहीं होगा, तो वेट करने का कोई मतलब नहीं बनता है। मैं आपको अच्छे अच्छे ऑल्टरनेटिव्स बता देता हूँ, आप उनकी तरफ जाओ, आपको अच्छी वैल्यू मिलेंगे। सबसे पहली बात, अगर आपका बजट 20,000 रुपए है तो आप Redmi Note 10 Pro खरीद सकते हो। अच्छा स्मार्टफोन है, बहुत अच्छी वैल्यू दे देता है। नहीं तो Hai.Iss Z3 की तरफ भी जा सकते हो, वो भी आपको बहुत अच्छी वैल्यू दे देता है। नहीं तो Realme 8s 5G भी बहुत अच्छा स्मार्टफोन है। और Redmi Note 10 Pro तो बोल ही दिया हूं ना मैं। Moto G60 भी बहुत अच्छा स्मार्टफोन है। अगर आपका बजट 20,000 से ऊपर है तो Realme GT मास्टर एडिशन की तरफ जा सकते हो, बस। और क्या, Hai.Iss Z5 लेना तो ले लो, लेकिन आप Realme GT मास्टर एडिशन की तरफ जाओ, वो आपको और अच्छी वैल्यू देगा। नहीं तो Realme X7 Max भी है, Poco F3 GT भी है, बस यही सब ऑल्टरनेटिव हैं अच्छे वाले। लेकिन अगर आपका बजट 14-15 हज़ार रुपए है तो Realme 8 4G ले सकते हो, और Poco M3 Pro 5G की तरफ भी जा सकते हो, 5G चाहिए तो। बस यार, यही अच्छे अच्छे ऑल्टरनेटिव्स हैं। तो दोस्तों बात यही है कंप्लीट पैकेज Realme Q3s 5G का। आई होप सो कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आप मेरे बातों से एग्री करते होगे। अगर आपको दोस्तों ये वीडियो पसंद आ गया तो इस वीडियो को तुरंत से लाइक कर दो। एम करते हैं 100 लाइक का, जल्दी से कर दो यार। और चैनल पे नए आ गए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो और साइड के बेल आइकन को दबा दो। इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स लोग के साथ भी शेयर करो और मुझे नीचे कमेंट करके बताओ कि आपको Realme Q3s कैसा लगा, उसके प्राइस, उसके लुक्स, उसके स्पेसिफिकेशंस कैसे लगे, जल्दी से कमेंट करके बताओ। और मैं ऐसे आप लोगों के लिए इंटरेस्टिंग टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियोस क्रिएट करता रहता हूँ। रात को टेक न्यूज भी देता हूँ। आज का टेक न्यूज लाइव हो चुका है, आई बटन पे दे रहा हूँ, जाके क्लिक करके देखो। बहुत ही अच्छे अपडेट्स आए हैं, जल्दी जाओ, अपडेटेड हो जाओ। और मैं मिलता हूँ आप सभी से अगले और एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। हमेशा अपना ख्याल रखो, खुश रहो। चलो बाय।